जमाने की हूँ जहाँ केश निखार यूज किया जाता था, जहाँ शैम्पू बॉडी वॉश अभी इतनी जगह नहीं बना पाए थे। मैं उस जमाने की हूँ जहाँ डव एक बहुत महंगा ब्रांड हुआ करता था, आजकल तो कोई नहीं पूछता। और एक गोल सा साबुन होता था ना, मोती मैं उस जमाने की हूँ। कह सकती हूँ कि मैं उस जमाने की हूँ जहाँ मुझे दूरदर्शन पे शक्तिमान देखना केबल पे पिक्चर देखने से ज्यादा पसंद था। हर मंडे रात को एक सीरियल आया करता था, सुराग, डिटेक्टिव वाला। मैं उस जमाने की हूँ जहाँ छत पर जाकर बड़ा सा डिश एंटीना ठीक किया करते थे। आई आई चली चली, हाँ जी। मुझे ये भी पता है कि मैं किस जमाने की हूँ, और मैं इस जमाने की भी हूँ जहाँ स्नैपचैट पे डिश की स्टोरीज डालते हैं। मैं उस जमाने की भी हूँ जहाँ डिश एंटीना ठीक किया जाता था। मुझे पता है स्नैप स्ट्रीक क्या होती है, मुझे पता है कि डीडी नेशनल स्ट्रीम क्या होती थी। क्या मैं कह सकती हूँ कि मैं उस जमाने में, या मुझे बोलना पड़ेगा कि मेरे जमाने में, क्या आजकल भी घुंघरों पे स्कूल में डांस होता है? क्या आजकल भी घुंघरों पे स्कूल्स में डांस होता है, या बच्चों को सैमसंग टैब या आईपैड पे गेम्स खेलने का कंपटीशन दिखाया जाता है? मैं एक पेरेंट हूँ, अपडेटेड वर्जन हाइब्रिड। मुझे इधर का भी अच्छे से पता है और उधर का भी अच्छे से पता है। तो भी क्या मेरा कहना बनता है कि मेरे जमाने में क्रश ऑरेंज सोडा या कोला की चुस्कियां हुआ करती थी जो रिसेस में हम खाया करते थे? मेरी 150 दिन की स्नैप स्ट्रीक भी है, मेरे पास मेरे बचपन की क्लिप स्नैप्स भी है। मैं उस जमाने की हूँ जहाँ एल्बम एक कॉपी या रजिस्टर हुआ करती थी जिसे हम फिजिकली टच कर सकते थे। मैं अपडेटेड वर्जन की भी हूँ जहाँ मैंने फोन की गैलरी में एल्बम्स बना रखी हैं। तो अब शायद मैं कह सकती हूँ कि मेरा जमाना बेटर था। मैंने कागज की कश्ती से लेकर कश्ती में कागज का भी सफर किया है। कश्ती मतलब क्रूज, कागज मतलब खाने का बिल। मैंने कागज की कश्ती से लेकर कश्ती में कागज पे भी साइन किया हुआ है। तो मैं किस जमाने की हुई? वो जिसमें कोई इच्छा नहीं, बस खुशी कि कहां तक जाती है वो हाथ से बनाई हुई पेपर बोट, या जिसके चाहे जितना मर्जी सफर करो इच्छा खत्म ही नहीं होती? किसका जमाना बेटर है? मैंने दोनों अडॉप्ट किया है, हॉरिजॉन्टल से लेकर वर्टिकल तक। पन्ने पलटना और स्क्रोल करना मुझे दोनों आता है। पिंकी बिल्लू चाचा चौधरी या रील टिकटॉक और ट्वीट्स, मुझे आज भी, शायद ना आज भी, पक्का नहीं, पर मुझे आज भी ताना तेरे ना जवानी तेरी आफत से ज्यादा बेटर लगेगा। क्योंकि जब सर्दी की शाम तुम किसी चाय की टपरी पर ओस की हल्की हल्की महक पर चाय की चुस्कियां ले रहे होगे ना, आफत तो नहीं सुनोगे ना? चाय इसके भी 30 साल बाद आगे चले जाओ, तुम्हें वो ताना दे रे ना पसंद आएगा। पर मुझे ना इसी जमाने के साथ चलना पड़ेगा,
क्योंकि ये जमाना ना जीने नहीं देता, वो जमाना जीने के मौके देता था। Before I begin, I have one question. Have you ever seen bubble? Obviously, you all have. बबल जिसके साथ हम बचपन में खेलते थे, राइट? यस, दैट बबल। एंड माय पोएम इज ऑन दैट। इट इज ऑन टू प्लेन्स, डेनोटेटिव एंड कॉनोटेटिव। मींस इट हैज अ डायरेक्ट मीनिंग व्हिच वी सी एंड द बबल व्हिच वी आर लिविंग, लाइक दिस होल रूम इज अ बबल एंड वी आर लिविंग इन इट, एंड देन देयर इज अ बबल इन आवर माइंड इन व्हिच वी लिव, वी फैंटेसाइज। सो हियर आई बिगिन। बबल, never did I know that staying in the bubble will give us as much pleasure as playing with it, or pain the same on bursting, be it in mind or in front of eyes. जब बचपन में बबल फट जाता था तो बच्चे जब थे हम तब नहीं अच्छा लगता था, लेकिन अब we have started weaving stories inside it, तो हमें वो comfort मिलता है। Never did I know that that tiny bubble can entrap lifetime stories. As much we can actually have it, because nowadays हम ज़्यादा fantasize करते हैं, हमें वो virtual world जिसको हम कहते हैं वो अच्छा लगता है, ठीक है? और वो सारी lives हम जी नहीं पाते, so we fantasize more. Never did I know growing up will hit us so bad that instead of living our stories, we started weaving them inside it. Never did I know when we got so possessive about it that we locked it into that corner of our mind where nobody could reach it. क्योंकि कभी कभी हम अपनी memories अपने पास रखना चाहते हैं, क्योंकि आजकल individualism ज़्यादा आ रहा है, तो हम चाहते हैं कि वो memories बस हमारी रहे, हमारे पास रहे, तो हम उसको अपने mind में उस corner में छुपा के रखते हैं जिधर कोई भी ना आ पाए। Then never did I know that total internal reflection, ये साइंस का phenomenon है, total internal reflection, जिसको TIR कहते हैं, जो बबल के अराउंड जो रेनबोज बनते हैं वो थ्रू रिफ्रैक्शन रिफ्लेक्शन आते हैं। नेवर डिड आई नो दैट दैट TIR व्हिच मोस्ट ऑफ अस हेट्स टू रीड, व्हाइल वी वर स्टूडेंट वी डिडंट लाइक इट रीडिंग, व्हिच मोस्ट ऑफ अस हेट्स टू रीड विल गिव अस अ कलरफुल बबल इन दिस डार्क लाइफ। नेवर डिड आई नो दैट दिस टाइनी बबल विल कंफर्ट अस मोर देन एकर्स होम, क्योंकि जो भी हम फैंटेसाइज करते हैं, डेड्रीम करते हैं, हमें वो उस कंफर्ट लेवल मिलता है, वो इतना बड़ा हम घर भी ले लें तो भी नहीं संतुष्टि मिलती। तो नेवर डिड आई नो दैट दैट टाइनी बबल विल कंफर्ट अस मोर देन द एकर्स होम, बट हाउ कुड सो मच गुड सर्वाइव इन दिस वर्ल्ड, इतना सब कुछ अच्छा बबल है कैसे सर्वाइव करेगा, कांट डाइजेस्ट, राइट? देयरफॉर वी हैव अ नीडल, we have a needle, jab hum needle ko bhi break karte it has a need in it, we have this needle, a necessary evil, because we have to save things, so we need it. It just takes a tiny prick to burst our bubble, ek prick chahiye hoti hai, it's gone, push and it's gone. I believe that is why the needle sinks in water and bubble floats, because it is also a phenomena of science that needle has more density than water, that is why it sinks, and bubble has less density than water and it floats. I believe that is why the needle sinks in water and bubble floats, it's not density but destiny, because needle ne itna bura kiya uske sath bubble ke sath, to ये उसका वही था, क्योंकि हम हमें पता है कि नेचर का ही नियम है, जो बुरा करता है वो बुरा ही पाता है। तो डेट इज वाई आई बिलीव दैट द नीडल सिंक्स इन वाटर एंड बबल फ्लोट्स, इट्स नॉट डेंसिटी बट डेस्टिनी। थैंक यू। एट दैट टाइम जब मैं लिखा सी, क्यों लिखा सी मतलब नहीं पता, बट स्टिल आई रोट इट, ते मैं और सुनाना चाहूंगी। थोड़ा मैंने नहीं पता कि मतलब थोड़ा है उस तरह नहीं, जस्ट ट्राई टू रिलेट। जब जब तेरा जिक्र आया, जब जब तेरा जिक्र आया मैंने और पी, जब जब तुझे भुला ना पाया मैंने और पी, दिल के हाथों मजबूत मजबूर दिल की मानता रहा मैं, दिल के हाथों मजबूर दिल की मानता रहा मैं, जब जब तूने ठुकराया दिल ने कहा और पी, हर जाम में मुझे बस तेरी सूरत नजर आई,
हर जाम में मुझे बस तेरी सूरत नजर आई, एक जाम से कुछ ना बना फिर मैंने और पी। कभी तेरी याद में कभी भूलने की चाहत में, जब भी ये दिल घबराया मैंने और पी। ये जाम है आंसू है या मेरे टूटे दिल का खून, ये जाम है आंसू है या मेरे टूटे दिल का खून, जब जब मुझे समझ ना आया मैंने और पी। तेरी ही कसम ली थी शराब छोड़ दूंगा मैं, पर जब तू ही ना मिली मुझे तो मैंने और पी। जब जब तेरा जिक्र आया मैंने और पी, जब जब तुझे भुला ना पाया मैंने और पी। रात की चादर में तारों के मोती, रात की चादर में तारों के मोती, काश तुम यहाँ होती। सारी रात मैं अपनी चांदनी को देखता, ना मैं सोता ना ये रात सोती, काश तुम यहाँ होती। रात ज्यादा काली है या तुम्हारी जुल्फें, रात ज्यादा काली है या तुम्हारी जुल्फें, बातों बातों में बार बार यही बात होती, काश तुम यहाँ होती। सागर जैसी अपनी आंखों के ख्वाब, सागर जैसी अपनी आंखों के ख्वाब, तुम मेरी आंखों में फिर होती, काश तुम यहाँ होती। तुमसे दूर होने के गम में ना ये दिल रोता ना ये आंखें रोती, काश तुम यहाँ होती, काश तुम यहाँ होती। होने थोड़ा पंजाबी दे विच है। फड़फड़ाउंदे कागजां ते कुछ लीकां जियां वाहियां ने, फड़फड़ाउंदे कागजां ते कुछ लीकां जियां वाहियां ने, अज सानू सजना दियां चिट्ठियां आईयां ने। चिट्ठी की है, चिट्ठी की है सजना दे खुशबू नाल भिज्जे वरके ने, चिट्ठी की है सजना दे खुशबू नाल भिज्जे वरके ने, लफज इंज लगदा है जिवें रुबाइयां ने। रुबाइयां दा फोर लाइन सी इक कविता। अज सानू सजना दियां चिट्ठियां आईयां ने, एक एक अखर विच दिसे सजना दे चेहरे दा नूर, एक एक अखर विच दिसे सानू सजना दे चेहरे दा नूर, हर सफे उत्ते उहदे सोहणे हथ दियां लिखाईयां ने, अज सानू सजना दियां चिट्ठियां आईयां। अज कुछ ना आखो कुछ ना पुछो, अज कुछ ना आखो कुछ ना पुछो, मैनू मैं नशे विचा सजना दे प्यार वालियां खुमारियां चढ़ाईयां ने, अज सानू सजना दियां चिट्ठियां आईयां, अज सानू सजना दियां चिट्ठियां आईयां। एक हुण थोड़ा जिहा मतलब मेरे नाल रिलेटेड है कि लाइक वी वर टू सिस्टर्स, ते स्टार्टिंग तो मेरी मदर नूं इस चीज़ का बड़ा पहले जैसा ताना जिहा दित्ता जांदा सी कि तू दो धीआं ने एंड ऑल दैट, एंड बीइंग द लिटल वन मैनू हमेशा यह चीज़ कही गई कि हाँ दूजी थी हो गई, दूजी थी हो गई। तो जो मेरे मदर नूं किया जाता से उस टाइम पर, इट इज समथिंग लाइक रिलेटेड टू दैट, क्योंकि एक गल होंगी सी जी मेरे दादी हमेशा मेरे मदर नूं कहंदे सी, धीआं की महाराणी तो बुढ़े पेपर दी बाणी, के जब धीआं व्याहियां जाएंगियां तो देन यू विल गैट टू नो जब तुहानूं आप काम करना पड़ेगा। सो इट इज समथिंग रिलेटेड टू दैट। ਧੀਆਂ ਦੀ ਮਹਾਰਾਣੀ ਤੇ ਬੁਢੇਪੇ ਭਰਦੀ ਪਾਣੀ, ਧੀਆਂ ਦੀ ਮਹਾਰਾਣੀ ਤੇ ਬੁਢੇਪੇ ਭਰਦੀ ਪਾਣੀ, ਇਹ ਗੱਲ ਮੇਰੀ ਦਾਦੀ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਰਦੀ ਸੀ, ਇਹ ਗੱਲ ਮੇਰੀ ਦਾਦੀ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਰਦੀ ਸੀ। ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਨੇ ਦੋ ਧੀਆਂ ਜੰਮੀਆਂ ਸੀ ਨਾ, ਇਸ ਲਈ ਉਹ ਰੋਜ਼ ਇਵੇਂ ਹੱਸਿਆ ਕਰਦੀ ਸੀ, ਹਾਏ ਵਿਚਾਰੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਨੀ, ਹਾਏ ਵਿਚਾਰੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਨੀ ਕੋਈ ਨਾ ਰੱਬ ਦੇਵੇਗਾ, ਹਾਏ ਵਿਚਾਰੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਨੀ ਕੋਈ ਨਾ ਰੱਬ ਦੇਵੇਗਾ, ਇਹੀ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਸੀ ਜਦ ਸਭ ਵਿੱਚ ਵਿਆਹ ਕਰਦੀ ਸੀ, ਇਹੀ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਸੀ ਜਦ ਸਭ ਵਿੱਚ ਵਿਆਹ ਕਰਦੀ ਸੀ, ਓਹੋ ਤੁਹਾਡੇ ਭਰਾ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਓਹੋ ਤੁਹਾਡੇ ਭਰਾ ਨਹੀਂ ਗਾ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ, ਫਿਰ ਉਸ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਖਾਮੋਸ਼ ਜਿਹੀ ਜੰਗ ਰਿਹਾ ਕਰਦੀ ਸੀ। ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਸੀ ਮੂੰਹ ਬੰਨ ਦੇਵਾਂ ਤੇ ਕਹਿ ਦੇਵਾਂ ਮੁੜ ਇੱਥੇ ਆਈ ਨਾ, ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮੂੰਹ ਬੰਨ ਦੇਵਾਂ ਤੇ ਕਹਿ ਦੇਵਾਂ ਮੁੜ ਇੱਥੇ ਆਈ ਨਾ, ਪਰ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਦੀ ਸਿਖਾਈ ਤਮੀਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਮਨਾ ਜਿਹਾ ਕਰਦੀ ਸੀ। ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਨੇ ਦੋ ਧੀਆਂ ਜੰਮੀਆਂ ਸੀ ਨਾ, ਤੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉਹਨੇ ਨਸਿਆ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਜੀ, ਲੋਕ ਹਮੇ ਮਹਤਾਬ ਕਹਤੇ ਹੈ, ਲੋਕ ਹਮੇ ਮਹਤਾਬ ਕਹਤੇ ਹੈ ਔਰ ਹਮ ਤੁਮੇ ਲਾਜਵਾਬ ਕਹਤੇ ਹੈ, ਛੂਤੇ ਹੋ ਜਿਸ ਕਿਸੀ ਫੂਲ ਕੋ ਭੀ ਤੁਮ, ਹਮ ਤੋ ਉਸ ਫੂਲ ਕੋ ਭੀ ਗੁਲਾਬ ਕਹਤੇ ਹੈ, ਤੇਰੀ ਹਸਤੀ ਹੋਈ ਆਂਖੇ ਤੇਰਾ ਚਿਹਰਾ ਤੇਰੀ ਬਾਤੇ, ਜਬ ਭੀ ਦਿਖ ਜਾਤੇ ਹੋ ਫਿਰ ਹਮ ਸ਼ੇਰ ਬੇਹਿਸਾਬ ਕਹਤੇ ਹੈ, जिस किसी महफिल में तेरा जिक्र नहीं हो, ऐसी महफिल को हम बस दूर से ही आदाब कहते हैं। थोड़ी पागल थोड़ी शायर थोड़ी जज्बाती, थोड़ी पागल थोड़ी शायर और थोड़ी जज्बाती, जब मिलते हैं हमसे तो हमें यही सब वो जनाब कहते हैं, रोशन रोशन सा हो जाता है महज तेरे आने से ही मंजर, रोशन रोशन सा हो जाता है महज तेरे आने से ही मंजर, यूं ही नहीं हम तुम्हें आफताब कहते हैं,
लोग हमें मातृभाषा कहते हैं और हम तुम्हें लाजवाब कहते हैं. Firstly, I'll introduce myself as a warrior in the life. So, poetry का नाम है जहर. मैं हरियाणा से हूँ तो ये हरियाणवी में poetry है आप सबके लिए. तो छोरा मैं कत्ती जहर सूँ, कमला कहर सूँ, अवारा शहर सूँ, जोश की लहर सूँ, सूँ के देखे से काला गुलाब सूँ. अब नेगेटिव लोगों के लिए या जो भी यू नो डेविलिश पीपल, तो तेरे जिसे 36 मेरे इंगे से पड़े, गरम तेरे तेवर तो मैं कौन सा तेरा देवर. तड़क भड़क सू ना चालन दू तेरी अकड़, थामे मने पहले भी कई तूफान से, तेरे उठने ना कदम से. आया मैं तेरे शहर तो समझ बवाल तू, ले बोल ले प्यारे आल तू जलाल तू, आई बला को टाल तू. तो यू हैव टू बी स्ट्रॉन्ग लाइक अ डेविल टू मूव फॉरवर्ड इन लाइफ आई बिलीव. तो लेट्स मूव ऑन टू लव, क्योंकि व्हेन यू हैव टू लव यू हैव टू बी अ फाइटर, राइट? देन ओनली यू कैन फाइट फॉर योर लव एंड प्रोटेक्ट योर लव, राइट? सो लड़कियां, यू नो आफत. तो आफत के लिए मैं एक शेर अर्ज करना चाहूंगा, बहुत ही प्यार से लिखा था मैंने. सेकंड लव मींस टू से यू नो व्हेन यू ब्रेक योर हार्ट फॉर द फर्स्ट टाइम एंड देन यू लर्न थिंग्स, देन यू यू नो फॉल फॉर, यू नो कहते हैं ना कि चांद सितारे फूल और खुशबू ये तो सारे अफसाने हैं, ताज़ा ताज़ा खली खिली हैं हम उसके दीवाने हैं. तो एक ताज़ा खली जब खिली, जब दोबारा से, जैसे गुलशन मेरा नाम है, दोबारा से मुझे एक खुशबू आई वो प्यार वाली, ठीक है, एक बार वो काला गुलाब बनने के बाद. ठीक है, तो अर्ज करूँगा. मौसम की बहारों में जो आती है वो खुशहाली हो तुम, मौसम की बहारों में जो आती है वो खुशहाली हो तुम, सावन में जो लहराती है वो हवा हो तुम, काली रातों के बाद जो आता है वो उजला सवेरा हो तुम, वक्त की सबसे खूबसूरत बहार हो तुम, मौसम की चाइनीज पहरेदार हो तुम, मौसम की चाइनीज पहरेदार हो तुम, सफेद बादलों पर घटा काली घटा सा साया हो तुम, सफेद बादलों पर काली घटा सा साया हो तुम, आधी तितली आधी नागिन हो तुम. आधी तितली हाफ तितली हाफ नागिन हो तुम, क्यूटनेस में छुपी, क्यूटनेस में छुपी जहरीली शैतान हो तुम, प्यार में छुपा मौत का पैगाम हो तुम. अब स्ट्रॉन्ग भाइयों के लिए ना, उसके सुंदर लड़के तो स्ट्रॉन्ग भाई भी होंगे ना उसके. तो प्यार में छुपा मौत का पैगाम हो तुम, आलिया भट्ट हो तुम, नागिनों की सबसे छोटी बहन हो तुम, माया नहीं माया जाल हो तुम, माया नहीं माया जाल हो तुम, फूलों के बांध चलाने वाली खूबसूरत हसीना हो तुम, कामदेव का फूल सुशोभित धनुष हो तुम, खूबसूरत जहर हो तुम, खूबसूरत जहर हो तुम. कला कला महसूस किया, आटा गुंधने जदों मेरी माँ याद आ गई. अखां विच अथरू सी ते आसे पासे सी एकांत, दिन विच भी मैं महसूस की रात, अखां विच अथरू सी ते आसे पासे सी एकांत, दिन विच भी मैं महसूस की रात. ओही आ दिन जिस दिन तू जन्म दिता, पता नहीं तां वाही अज तां याद आ गई, आज खुद नू मैं कला कला महसूस किया, आटा गुंधदे नू जदों मेरी मां याद आ गई, आटा गुंधदे नू जदों मेरी मां. मृत्यु है और इसके बीच हम जीवन गुजारते हैं, लेकिन असली जीवन क्या है जो हम निज से निकलकर, खुद से निकलकर दूसरों के लिए अगर हम कुछ करें, ऐसा जज्बा हमारे, अपने लिए तो सभी करते हैं, जो दूसरों के लिए करें, बस इसी बात की प्रेरणा इस कविता के माध्यम से दी है. समझना समझ का विस्तार करना, समझना समझ का विस्तार करना इतना आसान नहीं, निज को समाहित, समाहित मिला देना, इतना आसान नहीं, निज को समाहित सकल ब्रह्मांड में करना. समझना समझ का विस्तार करना इतना आसान नहीं, निज को समाहित
सकल ब्रह्मांड में करना, जन्म लेना और अंत में वरण मृत्यु का करना, जन्म लेना और अंत में वरण मृत्यु का करना, यही केवल नहीं निस्तार जीवन का, यही केवल नहीं निस्तार जीवन का, करो विस्तार चिंतन का, करो विस्तार चिंतन का, बरस बन प्रेम का घन तो, घन बादल बरस बन प्रेम का घन तो, सभी संताप हर लेवा, संताप दुख पीड़ा, बरस बन प्रेम का घन तो, सभी संताप हर लेना, गिरी हो जिस जगह इंसानियत, गिरी हो जिस जगह इंसानियत, आदर्श बनकर जा, रोल मॉडल, गिरी हो जिस जगह इंसानियत, आदर्श बनकर जा, सामाजिक बंधनों को तोड़ नव प्रभात करता जा, तो बन निर्भीक, तो बन निर्भीक, इस भूमि पे नित्र अवतार धरता जा, अलौकिक रूप ईश्वर का तू ही साकार करता जा, न बन हंता, हंता नुकसान देने वाला मारने वाला, न बन हंता तू बन दाता, न बन हंता तू बन दाता, सृष्टि का रूप संवारता चल, उदार है तू नहीं कृपण, कृपण कंजूस, उदार है तू नहीं कृपण, सुकर्मों से दिखाता चल, औरों के वीरान जीवन में तू मृदुल संगीत बनकर ढल, तू मानव है नहीं दानव, तू मानव है नहीं दानव, ये सच निज मन का संस्कृति को सुनाता चल, मिटा दे स्वार्थ के घेरे, मिटा दे स्वार्थ के घेरे, बढ़ाकर हाथ करुणा का, तू जल जा स्वयं तिल तिल कर, मगर प्रकाश देता जा, तू जल जा स्वयं तिल तिल कर, मगर प्रकाश देता जा। अगली प्रस्तुति है, शीर्षक है गुजरे लम्हे, उम्र के साथ ऋतुओं को मैंने कोरिलेट करने की इसमें कोशिश की है, और ऋतु जाती है आती है, कुछ नया लेकर आती है, लेकिन उम्र जो एक बार जाती है वो किस रूप में आती है, बस अंत में वही थोड़ा सा बताने की कोशिश की है। एक दिन बैठे बैठे लिखा गया, गुजरे लम्हे, उम्र ने बड़े प्यार से सहलाया, उम्र ने बड़े प्यार से सहलाया, कानों में कुछ फुसफुसाई, कानों में कुछ फुसफुसाई और आगे निकल गई, आज भी स्मृतियों में जिंदा है वो लम्स, लम्स टच, आज भी स्मृतियों में जिंदा है वो लम्स जो फिर कभी ना लौट सका, आसपास झरे पत्तों में ढूंढ रही हूँ वह लम्हे जो चाह कर भी न लौटे, बीत कर भी न बीते, मन शनै शनै रीतता गया, शनै शनै धीरे धीरे रीतता गया, खाली होता गया, मन शनै शनै रीतता गया, पतझर को भी उम्मीद है बसंत लौट कर आएगा, पतझर को भी उम्मीद है बसंत लौट कर आएगा, ग्रीष्म को भी था शिशिर की छुअन का इंतजार, वर्षा पुकारे शरद को, वर्षा पुकारे शरद को, हर ऋतु गई एक दूजे को छूकर और आई भी कुछ नया लेकर, हर ऋतु गई एक दूजे को छूकर और आई भी कुछ नया लेकर, एक युवावस्था ही थी जो खुद कभी लौट ना पाई, एक युवावस्था ही थी जो खुद कभी लौट ना पाई, उम्र के अंतिम पड़ाव में मन में कसक बन कसमसाई, और तभी मेरी आंखों के सामने, और तभी मेरी आंखों के सामने मेरी बिटिया मेरा अक्स बन मुस्कुराई, उसके स्पर्श में थी एक लुनाई
जिसने मुझे मेरे यौवन की याद दिलाई, जिसने मुझे मेरे यौवन की याद दिलाई, और मैं समझ गई कि कानों में चुपके से क्या कहकर गुजर गई थी उम्र, कानों में चुपके से क्या कहकर गुजर गई थी उम्र। नव वर्ष आने को है तो कुछ ना कुछ संकल्प हम करते हैं, तो ऐसा ही कुछ संकल्प करना और देने की मैंने कोशिश की है। छोटी सी कविता है, ऐसा दिल बनाए स्वार्थों से ऊपर न्याय का जो साथ दे, स्वार्थों से ऊपर न्याय का जो साथ दे, दूसरे के दर्द को अपना सा महसूस करे, सागर की गहराई गगन से ऊंचाई भरे, स्नेह लहरों से तरंगित जो हरदम रहे, आओ मिलकर ऐसा एक दिल बनाए, आओ मिलकर ऐसा एक दिल बनाए, वह दिल हर इंसान के सीने में लगाएं, वह दिल हर इंसान के सीने में लगाएं, और ऐसे उदार उदात दिलों को मिलाकर, और ऐसे उदार और उदात दिलों को मिलाकर समता के, समता समानता, समता के पुष्प खिला, धरा को स्वर्ग बनाए, धरा को स्वर्ग बनाए। चंद शियार अपने यंग जनरेशन के लिए, बहुत सोचा दिल से भुला दूं मैं तुमको, बहुत सोचा दिल से भुला दूं मैं तुमको, तू है मगर दिल से जाता नहीं है, सोचा जो सपनों में बुला लूं मैं तुमको, गई नींद सपना भी आता नहीं है, तू अपनी ही धुन में चला जाता हरसों, तू अपनी ही धुन में चला जाता हरसों, दिल में तेरे क्या बताता नहीं है, चाहूं जो आके मिल लूं मैं तुमसे, चाहूं जो आके मिल लूं मैं तुमसे, बहाना बनाना भी आता नहीं है, जा अब ना करेंगे कभी याद तुमको, जा अब ना करेंगे कभी याद तुमको, तू छलिया है मन को लुभाता नहीं है, चली जा रही हूँ कि दिख जाए मंजिल, चली जा रही हूँ कि दिख जाए मंजिल, भटक सी गई हूँ मिलता रास्ता नहीं है, रखो तो रखो यकीन खुद पे ये दिल, रखो तो रखो यकीन खुद पे ये दिल, जिंदगी का तो कोई ठिकाना नहीं है, जिंदगी का तो कोई ठिकाना नहीं है। Today I am going to present you a poem that I wrote a while back. It's titled Are You, and it's inspired from one of my friends, and I believe it is each one of us story where we want to talk to each other but and we want to express feelings, but unfortunately we cannot. How are you? How are you doing? It's become such a routine formal question, like almost like an obligatory question, and yes, I'm doing all right, I'm fine, that is also a routine answer, but none of us really mean this question and mean the answer anymore. We just put up straight happy faces, holding up so many emotions inside, and just walk away. A very famous poet once wrote, putting up a face to meet the faces I face. So yes, every day we are just putting up faces to face the faces that we are going to meet. So, ladies and gentlemen, here I present my poem, Are You? You hold up inside a raging tempest, ripping apart your soul. Embrace the demons piercing through your heart a hole. You're a lone wolf watching the morning sky change its color. You say you're strong, you're all right, but are you? A well-played trick, my friend, camouflaging a diabolic prick. A diabolic prick as in a poisonous substance that is
bothering you. A well-played trick, my friend, camouflaging a diabolic prick. Your smile, ethereal, ephemeral, like the morning dew, green emerald. Ethereal means something which is so beautiful that it seems out of the world, ethereal. Ephemeral means short-lived. Your smile, ethereal, ephemeral, like the morning dew, green emerald. Your face, a masquerade. Hush, hush, the agony's cascade. Agony's cascade means your pains, they're just flowing down your personality, quietly. So hush, hush, the agony's cascade. You say you're strong, you're all right, but are you? You swallow the truth with regret, flushed like your favorite red velvet, feeling like an empty silhouette. Silhouette is a shadow, basically a black image against a white background. You swallow the truth with regret, flushed like your favorite red velvet, feeling like an empty silhouette. You say it again, you're strong, you're all right, but are you? किसने भी मेरे पैर के छाले नहीं वेखे उच्चा होवन खातर दार जरूरी है दार हुंदी है सूली ਉੱਚਿਆ ਹੋਣ ਖਾਤਰ ਦਾਰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਦਾਰ ਤੇ ਅਪਣ ਲਈ ਇਨਕਾਰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਰੱਖਣਾ ਹੈ ਜੇ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਹਰ ਬਸਤੀ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਰਕਾਰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਤੇ ਚੰਗਾ ਸ਼ਾਇਰ ਹੋਣਾ ਕਾਫੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਚੰਗਿਆ ਹੋਣ ਖਾਤਰ ਕਿਰਦਾਰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਉਹਦੇ ਵਾਅਦੇ ਵਾਪਸ ਕਰਨੇ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਉਹਦੇ ਵਾਅਦੇ ਵਾਪਸ ਕਰਨੇ ਨੇ ਇਸ ਲਈ ਵੀ ਮਿਲਣਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ खुशी को आंसुओं में जाना है किसी ने कभी सब गवा के प्रेम माना है किसी ने अब ये समझेंगे जिन्होंने खुशी के आंसू बहाए हैं और जब हम सब खो देना इवन के बिलवड भी कभी चली जाए तब वो जो सच्चा प्रेम खुद में डॉन होता है तो फर्स्ट टाइम पता चलता है दिस इज द ट्रू लव तुम दुख से डरते हो आज यूं ही मरते हो तुम दुख से डरते हो आज यूं ही मरते हो दुख के बिना सुख को जाना है किसी ने अब दुख बिना सुख कहाँ है ना दिन बिना रात स्त्री बिना पुरुष और शायरी बिना ये मुलाकात है ना तो ऑपोजिट थिंग्स कॉम्प्लीमेंट्री होती हैं हम समझ नहीं पाते बहुत बार तुम जन्मों तक साथ निभाने की बात करते हो सभी आशिक करते हैं ये है ना तुम जन्मों तक साथ निभाने की बात करते हो मिलकर हसीन मौत से मुड़कर देखा है किसी ने क्या अब ये बड़ी कहते हैं कि मौत इतनी लाजवाब है जो एक बार चूम ले वो वापस नहीं देखता दुनिया से लड़ते हो बदलने की बात करते हो दुनिया से लड़ते हो बदलने की बात करते हो नजरिया खुद का कभी बदला है किसी ने तारीखें एक जैसी पर आज सबका अलग तारीखें एक जैसी पर आज सबका अलग क्या समय के झूठ को पहचाना है किसी ने जैसी कली वैसे ही तो फूल खिलते हैं जैसी कली वैसे ही तो फूल खिलते हैं दुखी लम्हों से सुखी पल निकाला है किसी ने तुम मुझको ये दीप भाई को बड़ा लीजिएगा तुम मुझको भुलाने की फरियाद करते हो तुम मुझको भुलाने की फरियाद करते हो इसी चाह में और याद किया है किसी ने तुम आज से कतराते हो हर घड़ी इतराते हो तुम आज से कतराते हो हर घड़ी इतराते हो अब ये सुनिएगा एक क्षण से ज्यादा कभी जिया है किसी ने तुम सपने में जीते हो ना उम्मीद तड़पते हो तुम सपने में जीते
रोते हो ना उम्मीद तड़पते हो, मुद्दतों को भी स्वप्न में जिया है किसी ने। कल से आए कल में भागे जाए, कल से आए कल में भागे जाए, कल को भी आज में जिया है।